खामोशियों की सुनता ही कौन है, खामोशियों की सुनता ही कौन है, दबा दी जाती है इनकी चीखें इन्हें कमज़ोर मानकर, दबा दी जाती है इनकी चीखें शायद इससे पहले कि हमारे कानों तक पहुंच पाए, छीन ली है हमने इनकी पहचान, छीन ली है हमने इनकी पहचान कुछ इस कदर कि शोर का ना होना ही इनके अस्तित्व का कारण बनकर रह गया है, छीन ली है हमने इनकी पहचान कुछ इस कदर कि शोर का ना होना ही इनके अस्तित्व का कारण बनकर रह गया है। पर यह सब लिखते हुए अचानक रुक सा गया मैं, यह सब लिखते हुए अचानक रुक सा गया मैं, यह सोचकर कि कहीं दफन तो नहीं कर रहा मैं भी कोरे कागज़ की इन खामोशियों को अपने शब्दों के शोर से। तो यह सब लिखते हुए अचानक रुक सा गया मैं, यह सोचकर कि कहीं दफन तो नहीं कर रहा मैं भी कोरे कागज़ की इन खामोशियों को अपने शब्दों के शोर से। पर फिर सोचा, छोड़ो भी, खामोशियों की सुनता ही कौन है। तो ये पहली नज़्म थी। इसके बाद वाली, जैसा मैंने बताया, उसका टाइटल है कुछ लिखना चाहता हूँ मैं। इसका बैकग्राउंड ये है कि यहाँ पे लगभग सब, हर किसी ने कुछ लिखने का की कोशिश करी है। तो जब आप कुछ लिखने के लिए बैठते हो ना, तो एक अलग मूड में बैठते हो, आज कुछ लिख डालूंगा आज। तो उस टाइम में क्या, एक एज ए राइटर आप क्या सोचते हो उसके बारे में ये कविता है कि बहुत दिनों से कुछ लिखना चाहता हूँ मैं, बहुत दिनों से कुछ लिखना चाहता हूँ मैं, यह चाहना लिख पाने के लिए ज़रूरी तो है लेकिन पर्याप्त नहीं है। यह चाहना लिख पाने के लिए ज़रूरी तो है लेकिन पर्याप्त नहीं है, पर यह जानते हुए भी बहुत दिनों से कुछ लिखना चाहता हूँ। फिर आगे, और फिर मैं सोचता हूँ कि यह चाहना शायद ज़रूरी भी नहीं है कुछ लिख पाने के लिए, यह चाहना शायद ज़रूरी भी नहीं है कुछ लिख पाने के लिए, क्योंकि कई बार खुद को रोक भी कहाँ पाता हूँ कुछ लिखने से न चाहते हुए भी। यह चाहना शायद ज़रूरी भी नहीं है कुछ लिख पाने के लिए, क्योंकि कई बार खुद को रोक भी कहाँ पाता हूँ कुछ लिखने से न चाहते हुए भी। और मेरी पसंदीदा लाइन है, कई बार खुद को रोक भी कहाँ पाता हूँ कुछ लिखने से न चाहते हुए भी, अभी भी बस सोचना चाहता था इस चाहने के बारे में, लिखना नहीं। अभी भी बस सोचना चाहता था इस चाहने के बारे में, लिखना नहीं, पर लिख कर भी यह प्यास बुझी कहाँ है, कोई कशिश सी कायम है अब भी दिल में जो मुझे झझोलती है आकर रोज और याद दिला जाती है कि बहुत दिनों से कुछ लिखना चाहता हूँ। थैंक यू यार, थैंक यू।